Good morning, student. Today we are again continue our chapter, that is computer networking. And before starting the chapter, what we have discovered, what we have discussed about it, I just give you a brief review. We already discussed about the computer network, what is computer network and what are the needs of computer networking. Then after that we also discuss about the network applications, which type of applications are there in network, and advantages of network. We also discuss about the advantages and disadvantages. Then after that we discuss about the evaluation of internet, and inside the evaluation of internet we already discuss about the ARPA net, NSF net, internet. इन सब से मिल के हमारा इंटरनेट वर्क करता है, हम इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं. फिर उसके बाद वाली क्लास में हमने पढ़ा था नेटवर्क स्विचिंग टेक्निक्स. वी हैव थ्री टाइप्स ऑफ स्विचिंग टेक्निक्स. फर्स्ट इज सर्किट स्विचिंग, मैसेज स्विचिंग एंड पैकेट स्विचिंग. एंड वी ऑल्सो डिस्कस अबाउट द डिफरेंस बिटवीन द मैसेज स्विचिंग एंड पैकेट स्विचिंग. Then after that we also discuss about the communication media or transmission media, or inside that communication media or transmission media we discuss about the wire and wireless transmission media. हमने wireless के बारे में देखा था और wired transmission media के बारे में देखा था. wired वाले को हम guided media भी कहते हैं या फिर bound transmission media भी कहते हैं, और wireless वाले को unguided media और बाउंड ट्रांसमिशन मीडिया. ये सब हमने हमारी प्रीवियस क्लास तक देख लिया था. फिर उसके बाद हमने एक चीज और देखा था, वायर्ड ट्रांसमिशन मीडिया. जो वायर्ड ट्रांसमिशन मीडिया होता है उसको हमने थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया था. उसमें हम थ्री टाइप्स के केबल्स यूज करते थे, ट्विस्टेड पेयर केबल्स, कोएक्सियल केबल्स एंड ऑप्टिकल फाइबर केबल. So we already discussed about the twisted pair cables, and inside the twisted pair cable there are two types of cables. First is unshielded twisted pair and shielded twisted pair. और अब हम continue करते हैं आज की class को. हमने यहाँ तक सब देख लिया था. फिर से मैं एक बार twisted pair cable के बारे में बता देता हूँ. This cable is most commonly used and is cheaper than other. It is lightweight, cheap, and can be installed easily. And they support many different type of network. Then, twisted pair की खासियत क्या-क्या होती हैं? Its frequency range is 0 to 3.5 kilohertz. मतलब हर वायर की कुछ ना कुछ frequency होती है, तो इस cable की जो frequency है 0 से 3.5 kilohertz की है. और इसमें डिले, टिपिकल डिले इज 50 मिलीसेकंड पर किलोमीटर. मतलब जब एक सेकंड पे वो 50 मिलीसेकंड या फिर उससे भी कम म्यूस एस के लगभग का डिले हो जाता है. जैसे आप टेलीफोन पे जब बात करते हैं तो आपने देखा होगा कि जो टेलीफोन में जो आवाज आती है वो कुछ डिले होके आती है, एकदम इंस्टेंटली नहीं आती है. फिर रिपीटर्स स्पेसिंग हमने देखा था ट्विस्टेड पेयर की. इसमें रिपीटर की स्पेसिंग है वो 2 किलोमीटर. मतलब दो किलोमीटर में रिपीटर्स लगे हुए रहते हैं. और मैंने बताया था रिपीटर्स क्या करते हैं, रीजनरेशन का काम करते हैं. जो सिग्नल है, सिग्नल क्या है, कुछ दूरी ट्रेवल करने के बाद वो वीक पड़ जाते हैं, तो ये रिपीटर्स का काम क्या होता है, उसको फिर से रीजनरेट करके आगे ट्रांसमिट करना. Now next is unshielded twisted pair cable. जो हमने अभी twisted pair में देखा था उसी का एक पार्ट है unshielded twisted pair. You can see the figure that in this unshielded twisted pair cable उसमें shield नहीं होती है. If you will see the diagram then you can easily understand which type of cable we are talking about. Then it is the most common type of telecommunication when compared with shielded twisted pair cable, which consists of two conductors, usually copper, each with its own
color plastic insulator. Identification is the reason behind colored plastic insulation. और ये unshielded twisted pair रहता है, उसमें जो केबल यूज होती है उसके लिए यहाँ पे कनेक्टर जो यूज होते हैं वो है RJ11 एंड RJ45. यू कैन सी इन अ डायग्राम दैट विच टाइप ऑफ कनेक्टर इज यूज्ड. अब आते हैं अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल के एडवांटेजेस में. तो अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर में इट इज इजी टू इंस्टॉल एंड मेंटेन फ्लेक्सिबल. इसको इंस्टॉल करना आसान रहता है, इसको कहीं पर भी हम डाल सकते हैं. कहीं पर भी अगर दो घरों को कनेक्ट करना है या फिर दो बिल्डिंग्स को कनेक्ट करना है तो इसको इजीली हम डाल सकते हैं. और इसका मेंटेनेंस भी फ्लेक्सिबल है, मतलब हमने इसको मेंटेन करना भी आसान है. इट इज़ वेरी चीप. चीप मतलब सस्ता. ये काफ़ी सस्ता पड़ता है, इसको आसानी से इंस्टॉल भी किया जा सकता है. इट हैज़ हाई स्पीड कैपेसिटी. इसकी जो कैपेसिटी है अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल की वो काफ़ी हाई है. और इसकी जो लिमिट है वो 100 मीटर की है, मतलब जो एक जो केबल रहेगा वो 100 मीटर के लगभग का हो सकता है. नाउ अब बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की. और तो डिसएडवांटेजेस कौन कौन से हैं. बैंडविड्थ इज लो व्हेन कंपेयर्ड विद द कोएक्सियल केबल. अगर हम कोएक्सियल केबल से कंपेयर करें तो इसकी बैंडविड्थ लो है. अब यहाँ पे बैंडविड्थ का मतलब है जो अगर बैंडविड्थ कम रहेगी तो जो वायर की जो डेटा ले जाने की कैपेसिटी है वो भी कम रहेगी. और प्रोवाइड लेस प्रोटेक्शन फ्रॉम इंटरफेस. इसमें कोई भी प्रोटेक्शन नहीं लगी रहती है इंटरफेरेंस के का मतलब होता है जो सिग्नल हमारे वायर में जा रहे हैं उसको उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स जो हैं उसको पेनिट्रेट कर सकते हैं या फिर कुछ मैग्नेटिक फील्ड अगर आ जाती है रास्ते में तो वो उसको डिस्टर्ब कर सकती है, हमारे डेटा को ख़राब कर सकती है. तो इस जो भी वायर जो भी केबल है उसके थ्रू हम जो भी चीज़ भेजते हैं वो क्या रहती है लेस प्रोटेक्टेड रहती है, उसमें लेस प्रोटेक्शन रहता है. नाउ वी विल टॉक अबाउट द शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल. इसको शॉर्ट में STP भी कहते हैं. दिस केबल हैज अ मेटल फॉइल और ब्रेडेड मैश कवरिंग विच एनकेस ईच पेयर ऑफ इंसुलेटेड कंडक्टर. इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नॉइस पेनिट्रेशन इज प्रिवेंटेड बाय द मेटल केसिंग. शील्डिंग ऑल्सो एनिमिनेट्स क्रॉस टॉक. यू कैन सी इन अ डायग्राम दैट इसमें एक शील्ड छड़ी होती है. और ये क्या करती है, जो शील्ड रहती है ये एक केस चढ़ा हुआ था, एक कोटिंग चढ़ी हुई होती है कॉपर वायर की या किसी कंडक्टर की. और ये क्या करती है, बाहर के जो इंटरफेरेंस है जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स आ रहे हैं या फिर कोई से मैग्नेटिक सिग्नल्स आ रहे हैं तो उससे वो प्रोटेक्शन देती है. तो इसके कारण जो हमारा जो डेटा जो वायर्स के थ्रू जा रहा है, जो केबल्स के थ्रू जा रहा है, उसमें प्रोटेक्शन रहती है और वो खराब नहीं होता है. जो डेटा हमारा जा रहा है उसमें एरर नहीं आती है. नाउ कम टू द एडवांटेजेस ऑफ शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल. तो एडवांटेजेस आप समझ सकते हैं क्या क्या हो सकते हैं. जैसे कि इजी टू इंस्टॉल, इस केबल को इंस्टॉल करना बहुत आसान होता है. परफॉर्मेंस इज एडिक्वेटेड, इसकी परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी है. कैन बी यूज फॉर एनालॉग और डिजिटल ट्रांसमिशन. इसका हम यूज दोनों ट्रांसमिशंस के लिए कर सकते हैं, एनालॉग के साथ साथ डिजिटल ट्रांसमिशंस के लिए भी इसका यूज किया जा सकता है. इंक्रीज द सिग्नलिंग रेट. और इसमें क्या है, ये जो शील्डेड ट्विस्टेड पेयर है इसमें क्या होता है, जो रेट है इंक्रीज ऑफ सिग्नलिंग रेट, जो सिग्नल की रेट है वो बढ़ जाती है. फिर हायर कैपेसिटी देन अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर. जो इसकी कैपेसिटी है, जो इसकी डेटा ट्रांसमिट करने की कैपेसिटी है, डेटा को ले जाने की कैपेसिटी है, वो एज कंपेयर टू अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर से ज़्यादा है. और फिर उसके बाद सबसे लास्ट और वेरी इंपॉर्टेंट है, एलिमिनेट्स क्रॉस टॉक. क्रॉस टॉक का मतलब है उसमें कोई बाहर का इंटरफेरेंस नहीं आ पाता है जिससे किसी तरीके के कोई क्रॉस कनेक्शन या क्रॉस टॉक नहीं हो पाता है. तो दीज आर द एडवांटेजेस ऑफ शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल. नाउ कम टू द डिसएडवांटेजेस. नाउ डिसएडवांटेजेस ऑफ शील्डेड
disadvantages of shielded twisted pair are very less. Difficult to manufacture. इसको manufacture करना बहुत difficult होता है. And it is heavy. ये काफी heavy होती है. अब heavy तो होगी क्योंकि इसमें अंदर two wires चल रहे हैं और साथ ही साथ ऊपर एक एक कोटिंग चढ़ी हुई है, एक इंसुलेशन टाइप का चढ़ा हुआ है, एक जाल बिछा हुआ है, वायर का एक मैश बना हुआ है, जिसके कारण इसकी कॉस्टिंग थोड़ी ज्यादा हो जाती है. ओके, नाउ वी विल कम टू द कोएक्सियल केबल. नाउ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रिलेटेड टू द कोएक्सियल केबल्स आर कोएक्सियल केबल्स कंसिस्ट ऑफ टू कंडक्टर्स. मतलब कोएक्सियल केबल में दो कंडक्टर्स होते हैं. द इनर कंडक्टर इज हेल्ड इनसाइड एन इंसुलेटर विथ द अदर कंडक्टर वोवन अराउंड इट प्रोवाइडिंग अ शील्ड. तो इसमें अंदर एक इंसुलेटर होता है, उसके ऊपर एक कवर चढ़ा होता है और कवर के ऊपर फिर से एक कंडक्टर चढ़ा होता है. तो यू कैन सी इन द फिगर of coaxial cable ki which type of cable it is, you can see and you can easily understand which type of cable. An insulating protective coating called a jacket cover the outer conductor. Jo bahar wala jo jacket cover hai wo outer conductor hota hai. The outer shield protects the inner conductor from outside electrical signal. Jo outer wala shield hai wo protect karta hai inner conductor ko from the outside electrical signal. Coaxial cables are used for cable, TV and ethernets. अगर आपके घर में पहले डिस्क लगी हुई थी या केबल टीवी लगी हुई थी, कभी आपने उसके वायर को अगर छील के देखा होगा तो ये बिल्कुल सेम वही वायर था जो अभी यूज होता है coaxial cable. This cable allows higher data trans. This cable allows higher data rates to be transferred than the twisted pair cable. इस ये जो है जो coaxial cable है वो twisted pair cable से ज्यादा data rate transmission provide करता है wires में. मतलब हम इसमें ज्यादा data को transmit कर सकते हैं as compared to twisted pair cable. Okay, now come to the advantages. Can be used for broadband transmission such that many channel transmitted simultaneous. एक साथ बहुत सारे channels जो हैं वो signals को transmit कर सकते हैं, लेकिन एक के बाद एक, simultaneously मतलब एक के बाद एक. Offering high bandwidth up to 400 Mbps. जो ये cable है उसमें जो offer करता है ये कितना 400 Mbps की speed को वो सपोर्ट करता है. मतलब वो जो केबल है वो ज्यादा से ज्यादा 400 Mbps की स्पीड दे सकता है, उससे ज्यादा वो नहीं दे सकता है. डेटा ट्रांसमिशन इज बेटर देन द ट्विस्टेड पेयर केबल. इसमें जो डेटा ट्रांसमिशन है वो ट्विस्टेड पेयर केबल से अच्छी है. लो कॉस्ट ड्यू टू लेस टोटल फुटेज ऑफ केबल. हब्स नॉट नीडेड. इसमें क्या होता है, इसकी जो कॉस्ट है वो लो है. अब लो क्यों है, क्योंकि इसमें हब की जरूरत नहीं पड़ती है. हर थोड़ी थोड़ी देर दूर के बाद, डिस्टेंस के बाद हब लगाना जरूरी होता है. जैसे कि हमने ट्विस्टेड पेयर में रिपीटर्स लगाते हैं, तो वैसे ही इसमें हब्स की जरूरत पड़ती है. अब इसमें ज्यादा जरूरत नहीं है हब्स की. जो इसका जो डिस्टर्बेंस है वो कम है देन द ट्विस्टेड पेयर. जो इसमें जो डेटा जाता है उसमें बाहर के इंटरफेरेंस का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, जिसके कारण इसमें जो डिस्टर्बेंस है वो कम होती है. अब डिस्टर्बेंस कम होती है, आपको पता है कि इसमें शील्ड चढ़ी हुई है और शील्ड के कारण बाहर का कोई भी इंटरफेस का सिग्नल जो है इसमें पेनिट्रेट नहीं कर सकता है, अंदर के डेटा को नुकसान नहीं पहुंचा सकता है. इसीलिए ये इसका जो डिस्टर्बेंस है वो कम है. दिस इज ऑल अबाउट द एडवांटेजेस. नाउ कम टू द डिसएडवांटेजेस. There are several disadvantages of coaxial cable. Now, first disadvantage is single cable failure can fail the entire network. अगर कहीं पर एक जगह पर भी अगर केबल टूट जाती है तो वो पूरे के पूरा नेटवर्क जो क्रिएट किया है वो पूरा का पूरा ठप हो जाएगा, फेल हो जाएगा.
फिर डिफिकल्ट टू इंस्टॉल एंड एक्सपेंसिव व्हेन कंपेयर्ड विद द ट्विस्टेड पेयर। हमने देखा कि जो ये है वो काफी एक्सपेंसिव है, जो कोएक्सियल केबल है वो ट्विस्टेड पेयर के कंपैरिजन में काफी एक्सपेंसिव है। नेक्स्ट इज इफ द शील्ड इज इम्परफेक्ट इट कैन लीड टू ग्राउंडेड लूप। अगर कहीं भी जो शील्ड है, जो शील्ड जो उसके चारों ओर चढ़ी हुई है वायर में, अगर वो कहीं से भी अगर वो टूट जाती है और या फिर वो अंदर वाले इंसुलेटर में टच हो जाती है तो क्या हो जाता है, वो ग्राउंडेड लूप बन जाता है। तो उससे क्या है, फिर डेटा आगे ट्रांसमिट नहीं हो पाता है। तो दिस इज ऑल्सो अ ड्रॉबैक ऑफ कोएक्सियल केबल। नाउ कम टू द नेक्स्ट केबल, दैट इज अ फाइबर ऑप्टिक्स केबल एंड दिस इज द मोस्ट एक्सपेंसिव and very high transmission rate cable. These are similar to coaxial cable. It uses electric signals to transmit data. At the center, there is a glass core through which light propagate. In multi-mode fibers, the core is 50 microns and in single-mode fiber, the thickness is 8 to 10 microns. You can see the figure. आप उसमें देखेंगे कि फाइबर ऑप्टिक्स केबल कैसी दिखती है और वो किस तरीके की रहती है और उसमें कितने माइक्रोन्स रहते हैं। जो फाइबर ऑप्टिक्स केबल में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जो आपको ध्यान देने वाले होते हैं वो होता है, इट कंसिस्ट ऑफ थिन स्टैंडर्ड ऑफ ग्लास और ग्लास लाइक मटेरियल दैट कैरी लाइट फ्रॉम अ सोर्स एट वन एंड टू अ डिटेक्टर एट द अदर एंड। तो इसमें कुछ ग्लास लगा रहता है या फिर ग्लास लाइक का कोई मटेरियल रहता है जिसके अंदर से जो लाइट है वो ट्रांसमिट होती है फ्रॉम सोर्स टू डेस्टिनेशन। फिर लाइट सोर्स यूज्ड आर आइदर एलईडीज और लेजर डायोड्स। इसमें या तो एलईडी का यूज होता है या फिर लेजर डायोड्स का यूज होता है। डेटा ट्रांसमिटेड इज मॉड्यूलेटेड ऑन टू लाइट यूजिंग फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन टेक्निक। जो इसमें डेटा का ट्रांसमिशन होता है वो फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन टेक्निक का यूज करता है और इसमें जो बैंडविड्थ इज वेरी हाई फॉर एलईडी इज 20 to 150 Mbps एंड फॉर एलईडीज इवन हायर। और जो लेजर डायोड होता है, एलईडीज का मतलब है लेजर डायोड, उसकी और ज्यादा जो फ्रिक्वेंसी है हाई होती है। तो मतलब हम इसमें 150 Mbps डेटा भेज सकते हैं और LEDs की जो है और ज्यादा हाई होती है। नाउ फाइबर ऑप्टिक्स केबल के हम एडवांटेजेस देखते हैं। इट इज यूज फॉर द ब्रॉडबैंड ट्रांसमिशन। देन इसका नेक्स्ट है गारंटी सिक्योर ट्रांसमिशन। अब गारंटी सिक्योर ट्रांसमिशन का मतलब है इसमें हम कुछ अलग से कोई वायर को केबल को नहीं लगा सकते हैं, जिससे क्या है इसमें सिक्योरिटी जो है हाई हो जाती है। और फिर उसके बाद है नॉइस रेडियो फ्रिक्वेंसी इलेक्ट्रिकल एंड मैग्नेटिक इम्यूनिटी। मतलब इसमें ना ही नॉइस का कोई प्रभाव पड़ता है, ना ही रेडियो फ्रिक्वेंसी का कोई प्रभाव पड़ता है, ना ही इलेक्ट्रिकल और ना ही मैग्नेटिक किसी चीज का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि इसके अंदर से तो क्या लाइट ट्रेवल कर रही है और वो भी पूरी तरीके से सिक्योर हो गया। देन नेक्स्ट है लॉन्गर डिस्टेंस देन कॉपर वायर। जो कॉपर वायर से ज्यादा डिस्टेंस फाइबर ऑप्टिक्स केबल कवर कर सकती है और स्मॉलर एंड लाइटर देन कॉपर वायर। अब ये जो है वो हल्की भी होती है और छोटी भी होती है कॉपर वायर से। इसके बाद है नेक्स्ट, दैट इज फास्टर ट्रांसमिशन रेट। और इसका जो ट्रांसमिशन रेट रहता है वो भी बहुत ज्यादा हाई रहता है। अभी तक हमने फाइबर ऑप्टिक्स के सिर्फ एडवांटेजेस देखे हैं। नाउ देयर आर सम डिसएडवांटेजेस। पहला जो डिसएडवांटेज है, डिफिकल्ट टू इंस्टॉल। जो वायर रहता है उसमें ग्लास का यूज हुआ है और जैसे ही ग्लास आता है तो फिर वहां पर इंस्टॉलेशन बहुत ही डिफिकल्ट हो जाती है। Connecting two fibers or a fiber to a light source is a difficult process. और दो glasses को जोड़ना बहुत ही difficult process है, दो fibers को जोड़ना बड़ा difficult process है।
लाइट कैन रीच द रिसीवर्स आउट ऑफ फेस. कभी कभी जो लाइट जो होती है वो रिसीवर फेस पे पहुंचते पहुंचते वो आउट ऑफ फेस, मतलब सही से फोकस नहीं कर पाती है. फिर डिफिकल्ट टू सोल्डर एंड स्लाइस, इसको सोल्डर करना, इसको जोड़ना और स्लाइस करना दोनों ही बहुत मुश्किल है. लिमिटेड फिजिकल आर्क ऑफ केबल, बेंट इट टू मच एंड इट विल ब्रेक. इसको हम बिल्कुल मोड़ भी नहीं सकते हैं, अगर हम मोड़ते हैं तो वो ब्रेक हो जाएगी. और एक्सपेंसिव देन ऑल केबल्स, ये सबसे ज़्यादा महंगी होती हैं सभी केबल्स, चाहे वो कोएक्सियल हो चाहे ट्विस्टेड पेयर हो, सभी केबल्स से सबसे ज़्यादा महंगी होती है फाइबर ऑप्टिक्स केबल. फिर कनेक्शन लूसेस आर कॉमन प्रॉब्लम, और इसमें कनेक्ट. नाउ वी हैव अ कंपैरिजन टेबल फॉर गाइडेड मीडिया. इफ यू विल सी द टेबल, देयर आर ट्विस्टेड पेयर, कोएक्सियल केबल एंड फाइबर ऑप्टिक्स, थ्री केबल्स आर देयर. एंड उसको हमने उसके केबल के सब टाइप्स से डिवाइड किया है, उसकी मैक्सिमम सेगमेंट लेंथ के हिसाब से डिवाइड किया है, बैंडविड्थ सपोर्ट के हिसाब से उसको किया है, इंस्टॉलेशन कॉस्ट और इंटरफेस, इन सब चीज़ों के हिसाब से इस टेबल को क्रिएट किया. जैसे देखते हैं ट्विस्टेड पेयर है तो वो टू टाइप्स के केबल को सपोर्ट करता है, एक तो यूटीपी अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर, और जो अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर है वो उसकी जो मैक्सिमम सेगमेंट की जो लेंथ होती है दैट इज 100 मीटर्स, एंड जो बैंडविड्थ होता है वो 100 एमबीपीएस की स्पीड से डेटा उसमें जा सकता है. इंस्टॉलेशन जो रहता है वो इजी रहता है, जो कॉस्ट रहती है वो चीप रहती है. एंड इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस मतलब बाहर से कोई भी सिग्नल का जो इंटरफेरेंस है वो हाई रहता है. तो इस तरीके से हम इस पूरी टेबल को रीड कर सकते हैं. ट्विस्टेड पेयर केबल्स हैं और फिर कोएक्सियल केबल हैं और फाइबर ऑप्टिक्स केबल हैं. तो यू कैन डू इट योरसेल्फ. एंड नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज वायरलेस और अनगाइडेड मीडिया और अनबाउंडेड ट्रांसमिशन मीडिया. वी विल डिस्कस इट अबाउट इन आर नेक्स्ट क्लास. सो टेक केयर एंड हैव अ नाइस डे.